सो गाइस आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग बनाने वाले हैं एक लेटेस्ट कंपोनेंट्स के साथ में पीसी बिल्ड। लेटेस्ट कंपोनेंट से मेरा मतलब है कि जो प्रोसेसर है वो भी एकदम लेटेस्ट है, यानी कि इंटेल की 12th जनरेशन बेस्ड ये पीसी बिल्ड होने वाला है, साथ ही साथ RTX 3050 वाला। तो यार वीडियो में काफी ज्यादा मजा आने वाला है। प्राइसिंग है इस पीसी की 95,000 रुपीज, जो कि हम लोगों ने बनाया हमारे रमीज अहमद भाई के लिए, जो कि रहने वाले हैं आंध्र प्रदेश में। एंड बात करते हैं इस पीसी बिल्ड के बारे में, सभी कंपोनेंट्स के बारे में बात करेंगे, तो यार वीडियो एंड तक जरूर देखना। इससे पहले कि गाइस हम लोग आगे बढ़े, बात कर लेते हैं कि आपको भी अगर कोई हमसे ही ऐसी कमाल का पीसी बिल्ड बाय करना हो तो आप कैसे कर सकते हो। आप या तो जा सकते हो हमारी वेबसाइट के ऊपर, जो कि है modixcomputers.com, जाके आप लोग चेकआउट कर लेना। AMD या फिर इंटेल दोनों का कस्टम पीसी बिल्ड आपको वहां पर देखने को मिल जाएगा। अपने हिसाब से कॉन्फ़िगर करो, कार्ड के अंदर डालो, पेमेंट करो एंड आपके घर पर आपका जो पीसी है वो पहुंच जाएगा। बाकी अगर आप कॉल करके हमारी सेल्स टीम से बात करना चाहते हो तो हमारा नंबर है 7303986007। ये नंबर आपको स्क्रीन पर भी देखने को मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा, फर्स्ट पिन कमेंट के अंदर भी मिल जाएगा। कॉल कर लेना एंड अपना जो है पीसी बुक करवा लेना। तो अब हम लोग आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं इस पीसी बिल्ड के बारे में, जो कि है 95,000 रुपीज का एंड इंटेल की 12th जनरेशन के ऊपर ये बेस्ड है। तो प्रोसेसर के बारे में बात करते हैं। इसके अंदर हम लोगों ने यूज करा इंटेल की तरफ से उनका लेटेस्ट Core i5-12400F प्रोसेसर। एक काफी कमाल का प्रोसेसर है, देख सकते हो सील वगैरह बॉक्स की सब यहां पर लगी हुई है। एंड ये जो है हम लोग यहाँ पर यूज करने वाले 6 कोर एंड 12 थ्रेड्स के साथ में आने वाला एकदम लेटेस्ट प्रोसेसर है यहाँ पर। ठीक है, बढ़ते आगे एंड बात करते हैं यहाँ पर हमारे मदरबोर्ड के बारे में। तो मदरबोर्ड जिसके साथ में हम लोगों ने इसको पेयर करा है वो एक वाईफाई मदरबोर्ड है, जो कि आता है गीगाबाइट की तरफ से उनका B660M DS3H AX DDR4 मदरबोर्ड। अब DDR4 का मतलब ये है कि इसके अंदर DDR4 रैम हम लगा सकते हैं, है ना। एंड काफी डिसेंट सा मदरबोर्ड है एंड एक i5 प्रोसेसर के हिसाब से जो है काफी बढ़िया है। एंड इसके अंदर वाईफाई की फंक्शनैलिटी भी देखने को मिल जाती है। तो हमारे भाई अगर यहाँ पर वाईफाई भी यूज करना चाहते हैं तो वो बड़े आराम से यहाँ पर कर पाएंगे। अब बात करते, देखो यार वैसे ना इसके साथ में एक स्टॉक कूलर तो मिल जाता है, बट यहाँ पर हम लोग अलग से एक लिक्विड कूलर का यूज करने वाले, जो कि आता है डीप कूल की तरफ से उनका गैमेक्स L240 ARGB। एंड काफी बढ़िया लिक्विड कूलर है, हमने अपने यार बहुत सारे पीसी बिल्ड के अंदर लगा के दिया है। बहुत अच्छी परफॉर्मेंस देता है, टेम्परेचर्स काफी बढ़िया तरीके से मेंटेन करके रखता है। वैसे 12400F के साथ मेरे हिसाब से यहाँ पर अलग से कोई लिक्विड कूलर की जरूरत नहीं पड़ती है, बट फिर भी थोड़े एस्थेटिक्स बढ़ाने के लिए और अच्छे यहाँ पर टेम्परेचर्स मेंटेन करने के लिए हम लोग इस लिक्विड कूलर का यहाँ पर यूज करने वाले हैं। बात करेंगे इस हमारी रैम के बारे में। तो रैम हम लोग जो है इसके अंदर टोटल 16 GB यूज करने वाले हैं एंड रैम कोई ऐसी वैसी नहीं, यहाँ पर हम लोग जो है D50 RGB रैम का यहाँ पर यूज करने वाले हैं। तो बढ़िया सी RGB का टशन वशन भी होना चाहिए भाई पीसी के अंदर, तो इसलिए हम लोग XPG की तरफ से उनकी D50 की टोटल 2 स्टिक्स का यहाँ पर यूज करने वाले हैं 8 GB की, जो कि 3200 मेगाहर्ट्ज के ऊपर क्लॉक्ड है। एंड बहुत प्यारी लगती है यार ये रैम स्टिक्स, जब इनकी RGB जलती तो यार बहुत ही ज्यादा बढ़िया लगती है यहाँ पर। अब गाइस बात करें यहाँ पर हमारी स्टोरेज के बारे में, तो देखो इस पीसी के अंदर हम लोग जो है एक SSD एंड एक हार्ड ड्राइव का कॉम्बो यूज करने वाले हैं। SSD के बारे में आप लोगों को बता देता हूँ, तो इसमें हम लोग यूज करने वाले हैं एक 240 GB की SATA SSD, जो कि हमारे कस्टमर ने बोला था कि हमको SATA SSD चाहिए, तो इसलिए हम लोग यहाँ पर यूज करने वाले। बहुत लोग कहते हैं NVMe लगा देते भाई, हमारे कस्टमर कहते तो हम लगा देते। बाकी इसके अंदर भी कोई दिक्कत नहीं है, बहुत ज्यादा फर्क नहीं आता है, मिनिमल सा फर्क आता है बस खाली यहाँ पर। ये भी यार बहुत ज्यादा फास्ट होती है हमारे ट्रेडिशनल हार्ड ड्राइव्स के मुकाबले। बाकी फॉर सम एक्स्ट्रा स्टोरेज यहाँ पर जो है 1 TB नहीं 2 TB की हार्ड डिस्क का हम लोग यहाँ पर यूज करने वाले हैं, जो कि अगेन कस्टमर की डिमांड थी कि हमको थोड़ी सी ज्यादा स्टोरेज चाहिए, तो इसलिए हमको यहाँ पर जो है 2 TB की WD की ब्लू हार्ड ड्राइव का यहाँ पर यूज करा गया है। बात कर लेते हैं गाइस हमारे ग्राफिक्स कार्ड के बारे में। तो देखो भाई इसके अंदर हम लोग यूज करने वाले, जैसे कि मैंने आपको शुरुआत में बता दिया था, RTX 3050। तो RTX 3050 का हम लोग यहाँ पर यूज करने वाले, जो कि आता है गैलेक्स की तरफ से। एंड जो ग्राफिक्स कार्ड है ना हमारा, ये भी भाई RGB ग्राफिक्स कार्ड है। तो ये है गैलेक्स का 1 क्लिक OC, जैसे कि यहाँ पर देख सकते हो लिखा हुआ है RGB। ठीक है, तो इसके अंदर हमें RGB भी देखने को मिल जाती है, जो कि इसके फैंस के अंदर हमें जहां तक मेरे को पता है देखने को मिल जाती है। काफी बढ़िया यार मतलब। एंड RTX 3050 95,000 रुपीज के पीसी बिल्ड के अंदर हम लोगों ने दिया है। बाकी एक RTX 3050 का पीसी बिल्ड एज लो एस अगर आप कहो कि भाई 95,000 में तो थोड़ा सा महंगा लग रहा है, वो इसलिए है क्योंकि भाई पावर सप्लाई थोड़ी सी बड़ी यूज करी गई है ना, और RGB रैम है, लिक्विड कूलर का यूज करा है, मदरबोर्ड थोड़ा सा महंगा वाला यूज करा गया है, 2 TB की हार्ड डिस्क है। बाकी एज लो एस अगर आप एक RTX 3050 का पीसी बिल्ड लेना चाहते हो ना हमारे Modix कंप्यूटर स्टोर से, तो 3050 का पीसी बिल्ड विद i5 प्रोसेसर आपको 70,000 के आसपास में देखने को मिल जाएगा। तो इतने भी सस्ते में बन सकता है 3050 का पीसी बिल्ड, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अगेन बोलूंगा कांटेक्ट कर लेना अगर आपको बनवाना हो तो। ठीक है, 3050 का काफी सारा स्टॉक है हमारे पास, भर भर के कार्ड से, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, बता देना बना देंगे आपके लिए। ठीक है,
तो 3050 का हम लोग यहाँ पर यूज करने वाले, डुअल फैन है ये गैलेक्स की तरफ से उनका RTX 3050 EX वन क्लिक OC एडिशन। बात कर लेते हैं गाइस यहाँ पर हमारी पावर सप्लाई के बारे में। तो पावर सप्लाई हम लोगों ने इसके अंदर यूज करी है कूलर मास्टर की तरफ से उनकी मास्टर वॉट एलीट 650 ब्रोंज V2 पावर सप्लाई। 650 वॉट की पावर सप्लाई का यूज करा गया है, जो कि थोड़ी सी मतलब ज्यादा है इस पीसी बिल्ड के हिसाब से। 550 वॉट की भी जो पावर सप्लाई है वो मच मोर देन इनफ यहाँ पर रहती, बट 650 वॉट का इसलिए यहाँ पर यूज करा गया क्योंकि अगेन कस्टमर डिमांड, उनको ऐसा लग रहा है कि वो फ्यूचर में अपने कार्ड को शायद अपग्रेड कर सकते हैं, तो वो ये नहीं चाहते कि फिर बाद में अपनी पावर सप्लाई को भी अपग्रेड करें, तो इसलिए 650 वॉट की पावर सप्लाई का यहाँ पर यूज करा गया है। तो बाद में अगर वो इसके अंदर एक 3070 तक भी लगाना चाहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, आराम से अपने पीसी बिल्ड को यहाँ पर अपग्रेड वो कर पाएंगे। बात करेंगे हमारी कैबिनेट के बारे में। तो कैबिनेट हम लोगों ने इस पीसी बिल्ड के अंदर यूज करने वाले हैं डीप कूल की तरफ से उनकी। अब तो यार इसकी पैकेजिंग भी एकदम बढ़िया सी कर दी है, काफी चेंज कर दी है। तो ये है डीप कूल की मैट्रिक्स 55 मेश, जैसे कि यहाँ पर आप लोग देख सकते हो, ये है डीप कूल की मैट्रिक्स 55 मेश 4 है। तो इसके अंदर हमें 4 प्री इंस्टॉल्ड फैंस यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं। एंड एक बार मैं जो है कैबिनेट भी आप लोगों को यहाँ पर ओपन करके दिखा देता हूँ, तो इसका लुक जो है यहाँ पर कैसा आ जाता है। वैसे तो यार ये कैबिनेट हम लोगों ने अपने काफी सारे पीसी बिल्ड्स के अंदर लगाई है, बट फिर भी आपको जो है ओपन करके यहाँ पर दिखा देते हैं। तो ये देखो गाइस, ये है डीप कूल की मैट्रिक्स 55 मेश 4F कैबिनेट। एंड सामने की तरफ जैसे कि इसके नाम में आ जाता है, हमें यहाँ पर अच्छी खासी मेश देखने को मिल जाती है ताकि काफी अच्छा खासा यहाँ पर एयर फ्लो बना रहे। सामने 3 प्री इंस्टॉल्ड फैन मिल जाते हैं एंड एक जो है हमको यहाँ पर पीछे की तरफ भी देखने को मिल जाता है। एंड बाकी एक बार ना मैं आपको यहाँ पर अपना ग्राफिक्स कार्ड भी अनबॉक्स करके दिखा देता हूँ। सबसे पहले तो भाई सील देख लो, ठीक है भाई, दोनों तरफ सील लगी हुई। बहुत सारे लोग कहते हैं यार सील दिखा दिया करो, अब यार इतना तो विश्वास रखा करो कि सील आपको हर एक कंपोनेंट में लगी हुई मिलेगी, ठीक है। सारे जेन्युइन कंपोनेंट्स है यार, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। तो इसको हम लोग यहाँ पर सील को ब्रेक कर लेते हैं। तो सील हम लोगों ने यहाँ पर ओपन कर ली है अपने कार्ड की। मतलब RGB वाला कार्ड है ना, तो एक बार मेरे को चेक करके देखना था कि इसके अंदर जो RGB है वो हमें यहाँ पर जो है कैसी देखने को मिलती है। वो तो खैर जब चलेगा तभी, बट फिर भी एक बार हम यहाँ पर जो है चेक कर लेते हैं कि गैलेक्स का RTX 3050 कैसा लग रहा है देखने में। तो इसके ऊपर हमें यहाँ पर GeForce RTX की ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है। यहाँ पर इसे अनबॉक्स कर लेते हैं एंड गैलेक्स की तरफ से कुछ प्रेम पत्र हमें यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं, साइड में रख देते हैं। एंड ये रहा गैलेक्स का RTX 3050, सील लगी हुई है देख सकते हो, ठीक है। तो ये रहा गैलेक्स का RTX 3050 एंड इसमें जो RGB है ना, जैसे इसके जो फैंस है, इसको ही देख के मेरे को पता चल रहा है कि LED जो है ना वो हमें इसके फैंस के अंदर यहाँ पर देखने को मिल जाएगी, जो कि काफ़ी बढ़िया लगेगी फिर जलने के बाद, है ना। तो क्वालिटी वाइज तो ओवरऑल यार कार्ड काफ़ी बढ़िया लग रहा है। बैक प्लेट भी देख सकते हो हमें यहाँ पर पूरी देखने को मिल जाती है, बढ़िया है, ठीक है। तो और साथ ही साथ भाई और कोई कंपोनेंट आपको खोल के दिखाना है क्या? बाकी तो हमारे अभी पीसी बिल्डर भाई आएंगे, वो इस पीसी को बनाएंगे, तो तब तो आप देख ही लेना, ठीक है। अब चलिए गाइस फटाफट से हम लोग आगे बढ़ते हैं एंड इस पीसी को यहाँ पर बिल्ड करना शुरू करते हैं। सो गाइस पीसी बिल्ड हमारा यहाँ पर फाइनली कंप्लीट हो चुका है एंड देख सकते हो जो फाइनल लुक हमको यहाँ पर मिला है वो कैसा हो जाता है। एंड जैसे कि मैंने बताया था ना कि जो गैलेक्स का RTX 3050 हमने इसके अंदर लगाया है वन क्लिक OC एडिशन, इनका EX वाला मॉडल है ये, तो इसके अंदर ना हमें RGB भी देखने को मिल जाती है। तो इसकी एक बार मैं आपको RGB पास से जो है यहाँ पर दिखा देता हूँ कि कैसी लग रही है। वैसे तो खैर जो RGB है ना वो फैन के अंदर मिलती है, तो अगर नीचे से देखोगे तो ही बढ़िया तरीके से यहाँ पर दिख पाएगी। अगर कैमरे में आ रही है तो आपको शायद दिख जाएगी मेरे हिसाब से।
थोड़ा सा मैं पीसी भी लिटा के आपको दिखा देता हूँ, ठीक है, दिख गया। तो बाकी थोड़ी बहुत जितनी भी आरजीबी है ना, ये जो इसकी यहाँ पे पूरी हीट सिंक है, इसके अंदर से भी थोड़ी रिफ्लेक्ट होते हुए निकल रही है, तो हाँ पता चल रहा है कि कार्ड जो है वो आरजीबी वाला हमने इसके अंदर लगाया है। बाकी जैसे कि रैम भी आरजीबी थी, कूलर वूलर सब कुछ, तो बढ़िया जगमग वाला जो माहौल है वो इनके पीसी के अंदर यहाँ पर हो गया है। तो गाइस यही था यार पीसी ₹95,000 रुपीज़ का। एंड आपको कैसे लगा हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। बाकी मैंने आपको बताया था ना 3050 के साथ अगर पीसी बिल्ड बनवाना हो तो एज लो एज हम 70,000 रुपीज़ में आपको बना करके दे सकते हैं विद i5 प्रोसेसर एंड 8GB रैम वगैरह ये सब चीज़ें होंगी। तो कांटेक्ट कर लेना। कांटेक्ट करने के जो तरीके हैं वो मैंने आपको बता दिए थे वीडियो की स्टार्टिंग में, ठीक है। स्क्रीन पर आपको हमारी वेबसाइट की लिंक, साथ ही साथ जो हमारा कॉन्टैक्ट नंबर है वो देखने को मिल जाएगा। कॉन्टैक्ट कर लेना, कोटेशन ले लेना एंड पीसी अगर बाय करना हो तो एक बार जरूर विजिट करना एंड कोटेशन जरूर से ले लेना, ठीक है। मिलेंगे एक और नई वीडियो के अंदर एक और नए कमाल की पीसी बिल्ड के साथ में। तब तक के लिए यार थैंक्स फॉर वॉचिंग।